तो यारो व्हाट्सअप गाइस, आप सब लोग को फिलहाल बैक टू गेम प्ले वीडियो। एंड भाई आज हम खेलने जा रहे हैं सब्जेक्ट सॉफ्टवेयर। भाई हाँ, मैं बस अच्छे से करना है और आज हम पीसी में खेल रहे हैं भाई। पीसी पहला एक्सपीरियंस है भाई, पीसी में खेल लेगा। ओके भाई, पर एरो में कुछ रूल्स मैंने डाला है इसमें, डलवाई है इसकी चिप एरो की अलग है भाई। भाई एरो की चिप अलग है यार। मैंने अपनी बेड के एकदम सामने लगवाया है, तो एकदम सामने। कितने कॉइन्स ले लिए होंगे? 127 कॉइन्स हो गए अपन के पास। अपन लोग बहुत ना, हम लोग ना मेरे पिता खेलते हैं इस गेम को। कल मैंने हाई स्कोर बनाया था। वो मैं जंप करने में, एंड भाई पिछले वाले में मैंने 5000 भाई। तो मोड़े तो कितना मुश्किल नहीं, मुमकिन नहीं, इसमें बस क्या होता है इस गेम में पार्कोर कर करके हमें उन मोटे अंकल जी सब बचना होता है। ये देख सकते थे तुम लोग। स्नैपचैट पर निजी स्टोरीज के साथ आप चुन सकते हैं कि आप अपने भाई इसके बाद आएगी वीडियो कल तक। क्या कर दिया भाई मैंने, मतलब वाईफाई बंद कर देते। अबे ऑन नहीं कर सकते क्या? अभी तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग से अबे यार फोन पे खेल लूँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग। ओके हम भाई पीछे में नहीं खेल रहे, फोन में खेल रहे। मैं तुम्हें बताया नहीं था। तो 1000 मोटे अंकल जी हमें पकड़ सोच रहे, तो मोटे अंकल जी आप हमें नहीं पकड़ सकते क्योंकि हम हैं इस गेम के प्रो बैटल प्रो बैटल। ओए बच गए जी। अबे सोने को नहीं बोला था मैंने अपने कैरेक्टर। Share the fun with lenses. यार मैंने को ना गुस्सा आती है गाइस। और 2000 तो हाई स्कोर बनाना है 9 लाख का, सॉरी 9 लाख नहीं 7000 का। कल हमने 7000 कर लिया था, पर आज रात को हमारा एक चैलेंज होगा, वो आज रात तक आपको अपनी वीडियो देखने को मिल सकती है। मोटे सफर भाई दो तो मिल गए, जल्दी मिलती है अपन लोगों के लिए। तो ओए तुम्हारा भाई चीटर है। तुम्हारे भाई ने आज बनानी है 1 करोड़, सॉरी भाई फेस रील
ना है यूट्यूब पे, मतलब भाई फेस रिवील की एक वीडियो भी डाल रखी है। इससे पहले से ही मेरा फेस रिवील है, यूट्यूब जब से जर्नी मैंने स्टार्ट की है। शॉर्ट्स पे देख लेना तुम लोग, वीडियोस बनाता हूँ। अब तो फिलहाल मैं शॉर्ट्स मेरे को इजी बन सकते हैं भाई, दिखा दूंगा भाई। अबे ये मोटा अंकल जी नीचे ही थे। हाँ ये क्या था, मोटा अंकल जी क्या था इसमें? 1000 coins, 1500 coins। अबे यार गाइस इतना मुश्किल है ना ये गेम। देखो पहले अपना फेस ना हटा देते हैं, नहीं तो भाई तुम लोग बोलोगे कि पूरी स्क्रीन मतलब फेस से भरी होती। अरे क्या मेरे को सबवे सफर खेलना है। चलो खेलते हैं पहले अपना सबवे सफर। क्या हुआ क्या हुआ? तो अपाची खरीदेगा तुम्हारा भाई, न्यू हाई स्कूल बना देगा तुम्हारा, न्यू हाई स्कूल। ये अपने पीसी में ना मेरे को चाहिए होता है रिकॉर्डिंग के लिए। या मारने की बात करे तेरे यार से औकात बाल है, छोला बाप के मजाक खोलिए और सारे और पछतावेगा ना सुन पावेगा। फोन कौन बोल के गुलाम तू तो सिस्टम है भाई, सिस्टम पे आज थोड़ा करे राव साहब का तेरी पैर में हेल का बजेरा का थोड़ी धूप पार का आज पार का या तो बोरा जो से बोलते नते बनते यार तेरे लाल की ना दोड़ा बोलते। अबे गिल गया। स्नैपचैट पर निजी स्टोरीज के साथ आप चुन सकते हैं कि आप कैसे करूं भाई, हमें मुश्किल हो चुका है अब गेम गाइस। मेरी ये मोटे अंकल जी को ना सबक सिखाने पड़ेगा। मोटे अंकल जी के वजह से हम आज जाने वाले हैं जेल, और अगर इन्होंने पकड़ लिया हमें तो हम जेल हो जाएंगे। ये करेंगे जेल, शायद हम तभी जेल से बाहर निकलेंगे, मतलब कि भाई बैरिक पोजीशन बन जाएगा। इसलिए हम वीडियो डालेंगे अभी कुछ दिन में ही। अगर डॉग ने काट लिया था उसकी वजह से हम ओवर कंट्रोल हो गए थे। इन अंकल जी के पास जो डॉग है ना मुश्किल है उनका। ये लीजिए अंकल जी, आज हम आपको सबक सिखाएंगे जी, सबक सिखाना ही पड़ेगा जी। ये से निकले भाग तो पड़ेंगे। ये स्टंट्स कर रहे हैं बेटे तुम्हारा भाई हल्क क्या या हल्क की शक्तियाँ देखी तुमने गाइस? हल्क की शक्तियाँ सिस्टम के नीचे रहना पड़ेगा। या बेटी भाई मैं हैरान हो गया ऐसे। अबे रियल में हैरान हुआ हूँ, फेस रिवील होता तो पता चल जाता, इसलिए मैंने
3 फ्री है बेटे। बस Share the fun with lenses. ये अच्छा नहीं लगता यार, होता है तो अच्छा नहीं लगता। इसके बाद बता देंगे हम आप लोगों को। Snapchat पर निजी स्टोरीज के साथ एक तो ये गेम सही से चलता नहीं, और भाई मैंने 3000 स्कोर तो आ गया। इसमें ना क्या करना होता है, बस स्कोर लाना होता है। ये तो महारा भाई इसमें एक्सपर्ट है बेटा, एक्सपर्ट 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 भाई। ये गेम ना मुश्किल से जानते हैं। ओए बच गए भाई, नहीं तो आज हमारे ख्याल ही पूछी बेटे। ओए देखा तुम लोगों ने भाई कैसी बिजली आई। ये मारा, ये मारा, ये जंप मारी, ये जंप मार, ये जंप मारी, एंड ये जंप मारी, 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 एंड 2x का बूस्ट ले लिया हमने। ये जंप मारी, ये जंप मारी, ये जंप मारी, ये जंप मारी, ये जंप मारी। कि भयंकर भयंकर जंप मार रहा है तुम्हारा है हम लोग। 6000 अब मेरा नया स्कोर होगा भाई 1,00,000 नहीं 5,000 कम नहीं, ज़्यादा करूँ। न्यू हाई स्कोर है 100। क्या नमक अजवाइन की रोटी, नमक अजवाइन की रोटी। ये कंटेनर से टकरा गया भाई। पर कोई नहीं, अब खेलते हैं यार दूसरा गेम खेलो। पहले यार तुम्हें आईफोन की कंट्रोल आईफोन का कंट्रोल सेंटर, कंट्री बॉल वार खेलते हैं भाई। शुरू करते हैं भाई, ये मत समझ लेना स्टार्टिंग से बेटा, ये मुश्किल है ना बेटे। ये यूएस है, यूएस बेकार, यूएस एकदम गंदा गंदा गंदा। अबे गिफ्ट मिस्ट्री चैट इटर स्टार्ट तो करना पड़ेगा। स्टार्ट कैसे करेंगे, पर स्टार्ट कैसे करेंगे भाई, जब मेरे को स्टार्ट करना होता है होती है क्या। अपना प्यारा इंडिया यहाँ पे देख सकते हो। और पाकिस्तान का है, ये पाकिस्तान को ढूंढना मुश्किल है। ओ पाकिस्तान का अभी तक चाइना ने वार पकड़ा हुआ है। स्टार्ट कहाँ से करेंगे हम, और ये चलो क्या हो भाई, कुछ नहीं हो रहा है। ओह हमारा वार हो चुका है स्टार्ट बेटे। Hurry! Let's go! Hi! Ooh! हाँ Hi!
दिल से रिच दिल्ली के लिए टाटा टी ये क्या प्रीमियम हो में रहा है चाय। यार? ऐड आ जा रहे हैं। यार हमारा ये वाला हम पे गुस्सा मत दिखाइए बेटे। यस हम विनर हो गए, जीत गए। यस विक्टोरी। यस यस कंटिन्यू विटालिटी हम लोग दिल से रिच दिल्ली के लिए मुझे कंट्री वॉल पार बहुत सही लगा गाइस ये वाला गेम। एंड खेती कहाँ से करेंगे हम स्टार्ट? बेटी और सबसे बड़ा ये इसकी आप किलो पूरा तो कड़ा बोन पहन के यहाँ बन। Hurry! Unstoppable! Hurry! Incoming! Out! दिल से रिच दिल्ली के लिए टाटा टी प्रीमियम में हिंदी चाय तो की रिच हमने टेस्ट किया, वाली बनाई। लाए नहीं है हम। मिट्टू एंड द येलो मैंगो डिफिकल्ट वर्ड्स। शादी बहुत वर्क पाई है। देखो कितना है? बहुत 3 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। Incoming! Out! दिल से रिच दिल्ली वो